नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं एनआईपी न्यूज। स्टार हॉस्पिटल के डायरेक्टर डॉक्टर गुलाम ख्वाजा ने कहा, खांसी जुकाम व बुखार आने का मतलब यह नहीं कि हो गया कोरोना। बदलते मौसम में आती है अक्सर इस तरह की शिकायतें। डॉक्टर गुलाम ख्वाजा जी मैं बात कर रहा हूँ भदोही जनपद की, जहां पर वैश्विक कोरोना महामारी को लेकर स्टार हॉस्पिटल के डायरेक्टर डॉक्टर गुलाम ख्वाजा ने कहा कि बदलते मौसम में खांसी जुकाम बुखार आना स्वाभाविक है। इसका मतलब यह नहीं कि वह व्यक्ति कोरोना का ही मरीज हो। अपने अंदर से यह भय निकाले और कोरोना वायरस से सावधानी बरते। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस के लक्षण गले में खराश, बुखार आना और सांस फूलने की शिकायत होना है। अगर ऐसी शिकायत किसी के भी अंदर है तो वह कोरोना संदिग्ध मरीज माना जाएगा। ऐसे लोगों को तुरंत कोरोना की जांच कराई जानी चाहिए। सरकार ने भी जांच उपलब्ध कराई है, जैसे आरटीपीसीआर और रैपिड एंटीजन टेस्ट कराए जाते हैं तथा चिकित्सालयों में सलाह लेकर अपना उचित उपचार कराया जा सकता है। जी आप देख रहे हैं भदोही जनपद से एनआईपी न्यूज रिपोर्ट आफ्ताब अंसारी के साथ। किस चीज़ का फॉर्म भरा जा रहा है? कोविड-19 का क्या भरेंगे इसमें? पूरा डिटेल्स दिया जाता है जो काम में आते हैं पेशेंट से। हाँ, उसको लेकर देखो क्या दिक्कत है, सर्दी खांसी बुखार। आपको कैसे मालूम संदिग्ध कोरोना है? जांच कैसे होगी? कहाँ जांच हो रही है? जांच के लिए तो डॉक्टर साहब एडवाइस करते हैं। सिर्फ आप फॉर्म भरते हैं? डॉक्टर साहब, वैश्विक महामारी कोरोना को लेके जहां पूरी दुनिया परेशान है और इसकी तजवीज़ जो है सोच रही कि कैसे इससे निजात पाया जाए, उस पे जो है मौसम का मार दोहरी मार पड़ रही है। खांसी जुकाम बुखार ये आम इस मौसम में है, तो कैसे पता चलेगा कि इनको जो है कोरोना वायरस ये संदिग्ध है? पता है सर? पहले तो हमें ध्यान रखना है कि कौन सा मरीज कहाँ से आता है। कहीं बाहर से तो नहीं आया या दूसरे स्टेट से उसके या उसके गांव में या उसके रिश्तेदार में जहाँ कहीं बाहर से लोग आए हैं उनसे मिलने गया हो, तो उसकी कॉन्टैक्ट हिस्ट्री देखनी है कि किसी कोरोना मरीज से कॉन्टैक्ट किया है या नहीं किया है। और उसके बाद अगर वो सिम्टम उसके आते हैं, सर्दी जुकाम की तरह आते हैं, खांसी गले में है, सांस फूल रही है, सांस फूलने की शिकायत महसूस कर रहा है, तो उसको हम सलाह देते हैं कि तुम आरटीपीसीआर कराओ या एंटीजन टेस्ट जो आ रहा है रैपिड टेस्ट उसको कराए। इसके बाद अपना कंफर्म हो जाए कि हाँ इस बीमारी के कोई लक्षण उसमें नहीं है, तो इस बीमारी का इलाज आसान है, उसको कर सकते हैं। और अगर उसको पॉजिटिव निकलता है तो उसको आइसोलेशन में, चाहे होम आइसोलेशन में, जैसे ही उसके सिम्टम हो उसके हिसाब से होम आइसोलेशन या हॉस्पिटल में उसको आइसोलेट किया जाए और उसका इलाज सही रूप से किया जाए। डॉक्टर साहब, ये बदलते मौसम में, उतार चढ़ाव के मौसम में ये जनरली है कि खांसी जुकाम बुखार हो रहा है, तो उनके घर वाले भी जो है दहशत में है कि कहीं हमको कोरोना तो नहीं है। ऐसे लोगों के लिए क्या संदेश देंगे? देखिए, आज के हालात को देखते हुए हर ऐसा मरीज जिसको खांसी है, बुखार है, सांस फूल रही है, तो उसको हम संदिग्ध मान के चलते हैं कि ये कोरोना का मरीज हो सकता है। और उससे बचाव के लिए जो सरकार ने तरीके बताए हैं कि 2 गज की दूरी और मास्क पहनना सभी के लिए अनिवार्य है, तो वो हमें एहतियात बरतना चाहिए। और दूसरी चीज़, अगर उसको सिम्टम आए हैं तो डॉक्टर से मिलकर उसको सलाह लेना चाहिए। नहीं सर, जैसे कि इस मौसम में सर्दी जुकाम खांसी बुखार आना स्वाभाविक है, तो क्या हम उनको मान लेंगे कि ये कोरोना संदिग्ध है? मान नहीं लेंगे, लेकिन उससे एहतियात बरतेंगे। किसी सिम्टम जैसे उसको सर्दी जुकाम में छींक आ रही है, तो छींक आना जो कोरोना का सिम्टम नहीं है। हाँ, उसका गला में खराश होना और सांस फूलना ये और बुखार रहना ये उसका सिम्टम है। तो अगर छींक आ रही है तो सर्दी जुकाम के लक्षण हो सकते हैं, सर्दी जुकाम हो सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद।